बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज जो मैं नुस्खा लेके आया हूँ ये बच्चों की खांसी के लिए है। जो छोटे बच्चे होते हैं उनकी खांसी के लिए ये सुहागा है। इसको तवे के ऊपर थोड़ा सा बरिया कर लेना है, यानी कि भून लेना है, जलने भी ना पाए, और थोड़ा सा इसको सुर्ख कर लेना है। उसके बाद इसको बिल्कुल बारीक पीस लेना है। पीसने के बाद इसको माँ अपने दूध के अंदर 1 चम्मच दूध की और आधी रत्ती सुहागा की डाल के मिला के बच्चे के मुंह में डाल दें। इंशाअल्लाह सख्त से सख्त खांसी 1-2 दिन में ठीक हो जाएगी। आप हमारी इस वीडियो को लाइक भी करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल के आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी हर नई वीडियो आप तक बर वक्त पहुँच सके।